बिल्कुल। क्या नाम है गुड़िया? जी मेरा दीपी नाम है और मैं निडानी में रेसलिंग करती हूँ। और प्रैक्टिस करते समय मेरे पूरा शरीर टाइट रहता था, मसल्स में बहुत पेन रहता था। और अब मैं यहाँ पे 3-4 दिन से फिजियो ले रही हूँ, काफ़ी आराम है मुझे, 70-80% तक रिलीफ मिला है। आप चल रहे फिरने में, बॉडी मूवमेंट में कोई प्रॉब्लम? हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। हाँ जी बिल्कुल ठीक है। ठीक है।